गुरुदेव दयामय, गुरुदेव दयामय, गुरुदेव दयामय, गुरुदेव दयामय। प्राणीर जातना जानब कि तोमा, হয়েছে জীবন যন্ত্রণাময়। প্রাণীর যাতনায় জানব কি তোমা, হয়েছে জীবন যন্ত্রণাময়। গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব দয়া মাই, গুরুদেব দয়া মাই। শ্রীকৃষ্ণ ভজিতে নাহি চাহে মতি, বিষয় ভোগেতে প্রবণ আসক্তি। কৃষ্ণ ভজিতে নাহি চাহে মতি, বিষয় ভোগেতে বিষয়ের আশা নাহি ছাড়ে মন, বিষয়ের আশা নাহি ছাড়ে মন। বিষয়েতে সাধা ধায়, বিষয়েতে সাধা ধায়, গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব দয়াময়। কৃষ্ণ দাস ভোলি মায়ারে ভজিনু, আপন স্বরূপ কভু না চিন্তিনু। কৃষ্ণদাস ভজিনু, আপন স্বরূপ কভু না চিন্তিনু। কৃষ্ণদাস ভোলি মায়ার ভজিনু, আপন স্বরূপ কবু না চিন্তিনো। কৃষ্ণদাস বলি মায়ার ভজিনো, বলো আপন স্বরূপ কবু না, বিরূপ স্বরূপ ভাবে মোড় মান, বিরূপ স্বরূপ ভাবে মোড় মান, মায়াতে আকৃষ্ট হয়, মায়াতে আকৃষ্ট হয়, গুরুদেব দয়া মায়, গুরুদেব দয়া মায়, গুরুদেব দয়া মায়, গুরুদেব দয়া মায়। দুষ্ট সঙ্গ লাগি মায়া, দুষ্ট সঙ্গ ফল না বোঝিনু হায়, সাধু কাছে যেতে চিত নাহি চায়। দুষ্ট সঙ্গ ফল না বোঝিনু হায়, সাধু কাছে যেতে চিত নাহি চায়। দুষ্ট সঙ্গ ফল না বোঝিনু হায়, সাধু কাছে যেতে চিত নাহি চায়। দুষ্ট সঙ্গ ফল, জোরে বলো, না বোঝিনু হায়, সাধু কাছে যেতে চিত নাহি চায়। অসতের সঙ্গে থাকিয়া সত, অসতের সঙ্গে অসতের সঙ্গে থাকিয়া সত, অসতের সঙ্গে
থাকিয়া সতত চিত হল বজ্র পায়, চিত হল বজ্র পায়, গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব দয়াময়, জোরে বলো গুরুদেব দয়াময়। ও কনক কামিনী লাভ পূজায় আশা, চাহে মোর চিত্ত আরো প্রতিষ্ঠা সা, কনক কামিনী লাভ পূজায় আশা, চাহে মোর চিত্ত আরো প্রতিষ্ঠা সা, কনক কামিনী লাভ পূজায় আশা, চাহে মোর চিত্ত আরো প্রতিষ্ঠা সা, কনক মিনি জোরে বলো রাব পূজায় আশা, চাহে মোর চিত্ত আরো প্রতিষ্ঠা সা, কি রূপে শোধিত হবে মোর চিত্ত, কি রূপে শোধিত হবে মোর চিত্ত, কি রূপে শোধিত হবে মোর চিত্ত, শোধিত জোরে বলো মোর চিত্ত, এই চিন্তা সদা ধায়, এই চিন্তা সদা ধায়, গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব দয়াময়, তব কৃপা করা আমার সম্বল, তব কৃপা বিনা নাহি অন্য বল, তব কৃপা করা তব কৃপা করা আমার সম্বল, তব কৃপা বিনা নাহি অন্য বল, তব কৃপা করা আমার সম্বল, তব কৃপা বিনা নাহি অন্য বল, কৃপা কর প্রভু দিয়া চিরবাল, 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 দাস তোমা প্রণমায়, দাস তোমা প্রণমায়, গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব দয়াময়, গুরুদেব সাধু সঙ্গে থাকি ছয় বেগোদমি, শ্রীকৃষ্ণ চরণ সেবি যেন আমি, সাধু সঙ্গে থাকি ছয় বেগোদমি, কৃষ্ণ চরণ সেবি যেন আমি, সাধু সঙ্গে থাকি ছয় বেগোদমি, শ্রীকৃষ্ণ চরণ সেবি যেন আমি, সাধু সঙ্গে থাকি ছয় বেগোদমি, শ্রীকৃষ্ণ চরণ সেবি যেন আমি, হনুমতি যাচে তব দাস ধাম, হনুমতি যাচে
हेनो मती जाचे तब दासादाम हेनो मती जाचे दासादाम ओ बंदी तब रांगा पाय बंदी तब रांगा पाय गुरुदेव दया माय गुरुदेव दया माय गुरुदेव दया माय तब श्री चरण सेवी जैन यामी जनम जनम हे गुरुदेव तब श्री चरण सेवी जैन यामी जनम जनम हे गुरुदेव तब श्री चरण सेवी जैन यामी जनम जनम हे गुरुदेव तब श्री चरण सेवी जैन यामी जनम जनम ई आशीर्वाद जाचे अभाजन आशीर्वाद आशीर्वाद जाचे अभाजन तब पदे स्थान चब पदे स्थान तब पदे स्थान तब पदे स्थान गुरुदेव दया माय गुरुदेव दया माय गुरुदेव बोलो दया माय गुरुदेव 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 दया माय जय गुरुदेवा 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 जय गुरुदेवा बोलो गुरुदेवा जय गुरुदेवा जय जय पताका स्वामी गुरुदेवा जय पताका स्वामी गुरुदेवा जय जय पताका स्वामी गुरुदेवा जय पताका स्वामी गुरुदेवा प्रभुपाद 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 निताई गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल गौर हरि बोल निताई गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल निदाय गौर प्रेमानंदे हरि बोल। उपस्थित सभी भक्तों को श्रीधाम मायापुर से स्वागत है। श्री श्री राधा माधव अष्ट सखी वृंद श्री श्री पंचतत्व श्री श्री नरसिंह देव भक्त प्रहलाद महाराज जगत गुरु शीला प्रोपाद और परम आराध्य गुरुदेव की कृपा से हम अभी श्रीधाम मायापुर से साक्षात धाम के दिव्य कृपा को लेते हुए आप सभी के साथ जुड़ गए। तो अभी आज बहुत ही खास दिन है, बहुत ही पूर्ण पवित्र दिन है। आज परमाराध्य गुरुदेव श्री श्री मद
जय पताका स्वामी गुरु महाराज का आविर्भाव दिवस है। जय श्री श्रीमद जय पताका स्वामी तीर्थतम आविर्भाव तिथि महामहोत्सव की जय। व्यास पूर्णिमा महामहोत्सव की जय। तो आज है व्यास पूर्णिमा। तो व्यास पूर्णिमा में आज गुरु महाराज का प्राकट्य माना जाता है, अर्थात हमारे प्यारे गुरुदेव श्री श्रीमद जय पताका स्वामी महाराज पवित्र कामद एकादशी के दिन में आविर्भूत हुए थे। तो इस बार आज हम लोग महाराज के आविर्भाव दिवस का उद्यापन कर रहे हैं श्रीधाम मायापुर से। तो आज हमने बहुत सुंदर एक भजन गाया। अभी भजन का नाम क्या है? गुरुदेव दयामय। गुरुदेव कृपामय तो है, दयामय भी है। गुरुदेव दयामय बहुत सुंदर एक भजन है। इसमें बताया गया है कि गुरुदेव से शिष्य प्रार्थना कर रहे हैं। क्या है? गुरुदेव से शिष्य प्रार्थना कर रहे हैं, और ये प्रार्थना इतना सुंदर है जिसको सुनते ही किसी के हृदय में बहुत ही सुंदर विनय नम्र भाव उत्पन्न प्रकट हो जाएगा। तो शुरू में अगर पढ़ते हैं, पहले लाइन में क्या बोला गया है? गुरुदेव दयामय। जो गुरुदेव हैं वो कैसे हैं? दयामय हैं। दयामय का मतलब क्या होता है? जो साक्षात दया के करुणा के मूर्त विग्रह हैं, जो कभी विचार नहीं करते कौन योग्य है कौन अयोग्य है, सभी को कृपा करते हैं। समझ रहे हैं? हाँ। और सभी शिष्यों को अपने आश्रय को प्रदान करके कृष्ण के साथ युक्त करते हैं। वो कौन है? वो है गुरुदेव। तो गुरुदेव है माध्यम जो हमको कृष्ण के साथ युक्त कर रहे हैं। ठीक है, गुरुदेव वो माध्यम है, मीडियम के ये जो करंट है, करंट से इलेक्ट्रिकल डिवाइस चल रहा है। अब उस करंट को लेके प्रवाहित करने के लिए एक डिवाइस है, और उससे एक वायर बना हुआ है, तार, जिससे जाके वो इलेक्ट्रिकल डिवाइस कनेक्टेड है, जिसमें तरित प्रवाहित हो रहा है। तो ऐसे भगवान है और भगवान के साथ गुरुदेव कनेक्टेड है। तो भगवान की कृपा शक्ति संपूर्ण प्रवाहित हो रहा है किसके ऊपर? गुरुदेव के ऊपर। और अगर उस इलेक्ट्रिक गैजेट को, डिवाइस को हम लोग पकड़ते हैं, हमें शॉक लगेगा, तो उसका कुछ शॉक हमको लगेगा इलेक्ट्रिकल। हाँ, तो कैसा है ये जो करंट आ रहा है तार के माध्यम से, उसमें वो जाके हमारे शरीर में लगेगा, तो हम लोग अनुभूति कर पाएंगे, करंट आएगा। तो ऐसे गुरुदेव है वो माध्यम जो कृष्ण के साथ जुड़े हुए हैं। तो कृष्ण का शक्ति उनसे आ रहा है हमारे पास। जब गुरु के आश्रित हो जाएंगे, गुरु का सेवा करेंगे, क्या होगा? गुरु की कृपा से भगवान का वो शक्ति, दिव्य कृपा, भगवत भक्ति का प्रेम हमारे हृदय में भी प्रवाहित हो जाएगा, क्योंकि गुरु के माध्यम से, कृष्ण से गुरु, गुरु से हमारे पास प्रवाहित हो रहा है। समझ रहे? तो गुरुदेव दयामय है। गुरुदेव शिष्य को कृपा करते हैं। शिष्य का कोई योग्यता है नहीं, लेकिन फिर भी गुरुदेव कृपा करके शिष्य को योग्य बनाते भक्ति के। गुरुदेव दयामय। तो बोल रहे क्या? प्राणेरो जातो ना जानाबो की तमा होय चे जीवन जंत्र नामा है। कि हे गुरुदेव, मेरे प्राण हृदय के जो वेदना है, यंत्रणा है, कष्ट है, हम आपको कैसे बताएं? प्राणेरो जातो ना जानाबो की तमा, आपको क्या बताएं? होय चे जीवन जंत्र नामा है, मेरा जीवन जंत्रणा से परिपूर्ण हो गया। हम लोग का जीवन जंत्रणा में है नहीं है? जंत्रणा है या नहीं है? हाँ, थोड़ा थोड़ा है, पर वो पता नहीं लगता है थोड़ा है क्या नहीं है। हाँ, जीवन जंत्रणा से परिपूर्ण है। ये जर जगत दुख का आलय है, सिर्फ दुख और दुख है। दुख है क्या? फील कर पाते हैं? हाँ, तो दुख है लेकिन जंत्रणा नहीं है, ऐसा कैसे हो सकता है? हाँ, जंत्रणा हो रहा है तब ना दुख लग रहा है। हाँ, कितना वेदना है,
हाथ में दर्द हो रहा है, हाँ तब यंत्रणा हो रहा है, तब ना अनुभूति कर पा रहे कि क्या समस्या है। तो इस जड़ जगत में हम लोग इतने मूर्ख हैं, हमको माया इतना कष्ट दे रही है, फिर भी हम लोग सोचते हैं कि हम लोग सुख में हैं, सुखी हैं। तो ये यंत्रणा है, बहुत कष्ट हमको यहाँ पे मिल रहा है। भगवान के धाम में नित्य आनंद है। प्राणी रो जातो ना जाना वो की तुम्हा हो जीवन यंत्रणामय, जीवन यंत्रणामय हो गया है। और फिर बता रहे हैं कि हम लोगों का परिस्थिति कैसा है कि हे गुरुदेव देखिए क्या परिस्थिति है, कैसा के श्री कृष्ण भोजिते नाही चाहे मोती विषय भोगे ते प्रबल आसक्ति। क्या बोल रहे श्री कृष्ण भोजिते, श्री कृष्ण के नाम उच्चारण करने में कोई आसक्ति नहीं है, इच्छा नहीं है, हृदय में कोई अनुभूति नहीं है, और ना ही चाहे मोती, मेरा मन नहीं चाह रहा है, लेकिन विषय भोगेते प्रबल आसक्ति। क्या विषय भोगेते, विषय के लिए। गर्ल्स फोरम, तो विषय भोगेते प्रबल आसक्ति के भगवान के नाम लेने में हमारा उत्साह आसक्ति नहीं है। किसमें है विषय भोग, विषय मतलब क्या है, घर परिवार संसार और 10 जो चीज है, हाँ तो इन सभी चीजों में, इन सभी चीजों में प्रबल आसक्ति, बहुत ही चरम आसक्ति है। हाँ तो बहुत ज्यादा आसक्ति है। विषय रो आशा ना ही छाड़े मोनो, विषय रो आशा ना ही छाड़े मोनो, हाँ हमारा मन विषय के आसक्ति को कते ही त्याग नहीं कर पा रहे, हाँ कते ही त्याग नहीं कर पा रहे इस विषय के चरम आसक्ति को। विषय ते सदा धाय, त्याग भी नहीं कर पा रहे और इसके पीछे मेरा मन क्या हो रहा है, दौड़ रहा है बारंबार। क्लियर, हाँ फिर बता रहे कृष्ण दास भूली माया रे भोजिनु अपनो स्वरूप को बुना चिंतीनो। हम लोगों का स्वरूप क्या है, हम लोग कृष्ण के दास हैं। क्या है हमारा स्वरूप, हाँ हमारा स्वरूप क्या है, क्या बताया अभी, कृष्ण का दास। क्या है हमारा स्वरूप, है कृष्ण का दास, लेकिन हम लोग खुद को कृष्ण दास नहीं मान रहे हैं। अपनो स्वरूप, हाँ हमारे स्वरूप को भूल गए हैं कि हम लोग कौन है। कृष्ण दासो भूली माया रे भोजिनो, माया का भजना कर रहे हैं। अपनो स्वरूप को बुना चिंतीनो, हमारा जो स्वरूप है कृष्ण का दास है, इसको चिंता ही नहीं कर रहे और माया का सेवा किए जा रहे हैं। बिरूपे स्वरूप भाभी मूढ़ मन, मूढ़ मन, ये मन इतना मूढ़ है, हाँ कम इसका क्या, मन का ऐसा मन है जो अनियंत्रित है, एक कैसा आचरण कर रहा है के मूढ़ व्यक्ति के जैसे आचरण कर रहे हैं, अपने स्वरूप को समझ ही नहीं पा रहा है और माया में आकृष्ट हो रहा है। दुष्ट संगो फल ना बुझी नुहाए साधु काछे जेते चित्त नहीं चाहे। दुष्ट संग कर रहे हैं दुष्ट लोगों का, और उससे क्या हो रहा है, उसका जो कर्म फल है, दुष्ट संग करने का जो खराब कर्म फल है उसको समझ नहीं पा रहे हैं और बार बार दुष्ट संग कर रहे हैं, और जिससे क्या हो रहा है, दुष्ट संग करने से क्या हो रहा है, साधु काछे जेते चित्त नहीं चाहे। ज्यादा दुष्ट दुराचारी लोगों का संग करेंगे तो क्या होगा, हाँ असत संग करेंगे ज्यादा, तो मन ज्यादा उसी चीजों में धावित होगा और तब साधु के पास जाने में मन नहीं करेगा, मंदिर में जाने में मन करेगा नहीं करेगा, भगवान का दर्शन करने में मन करेगा नहीं करेगा, धाम में जाने का मन करेगा नहीं करेगा, जप करने का मन करेगा नहीं करेगा, कोई भी आध्यात्मिक कार्य करने में मन को रुचि नहीं होगा। और ज्यादा मन का प्रसन्नता कहाँ होगा, सब जागतिक गलत काम खराब संग में ज्यादा, इसीलिए हम लोगों को दुष्ट संग को त्याग करना चाहिए। और असतेरो संगे थाकिया सतो तो चित्त होलो वज्रपात, के असत व्यक्तियों के साथ रह रह के क्या हुआ है हमारा हालत, मन खराब हो गया, कैसा हो गया है, चित्त दूषण हो गया, चित्त होलो वज्रपात,
एकदम वज्राघात हो जाता है ना जैसे, हाँ, और सब टूट जाता है, बिखर जाता है, नष्ट हो जाता है, जल जाता है, हाँ, वैसा हमारा चित्त, हमारा हृदय हो गया, गलत लोगों का संग करके खराब हो गया। कौन को कामिनी लाभो पूजा आशा चाहे मोरो चित्त आरो प्रतिष्ठाता। इसका अर्थ क्या है? कनक, कनक मतलब क्या है? कनक मतलब क्या है? सोना। हाँ, सोना, गोल्ड। कनक तो गोल्ड, गोल्ड के पीछे आ सकते हैं, सोने के पीछे, सोना चाहिए। ये वाला वो सोना नहीं, कौन सा सोना? गोल्ड। हाँ, जो सोना लोग पहनते हैं, हाँ, धन संपत्ति, सोने के पीछे आकृष्ट होकर दौड़ रहे हैं। कौन को फिर आता है क्या? कामिनी। क्या है? कामिनी। कामिनी, कामिनी मतलब क्या है? काम, काम वासना के लिए स्त्री के प्रति लालायित होकर दौड़ रहे हैं। स्त्री के लिए पुरुष के प्रति आकर्षित होकर दौड़ना और पुरुष के लिए स्त्री के प्रति आकर्षित होकर दौड़ना, ये क्या होता है? हाँ, काम वासना, काम वासना, ठीक है। कामिनी स्त्री का देह, जिसको देखिए काम में धावित होके आप दौड़ रहे हैं, इसके पीछे भी हम लोग दौड़ रहे हैं। तो पहला क्या था? कनक, फिर दूसरा कामिनी, उसके बाद लाभ। लाभ क्या? लाभ, मेरे को प्रॉफिट चाहिए, प्रॉफिट, लाभ ढूंढते हैं हर चीजों में। तुम उससे दोस्ती करेगा, वो तुमसे दोस्ती करेगा, क्यों? लाभ, मेरे को उससे दोस्ती करके क्या फायदा है और उसको इसके साथ दोस्ती करके क्या फायदा, यही लोग चिंता करते हैं। हाँ, हम लोग इस दुनिया में सब ऐसे ही चल रहे हैं, ये अपना चिंता कर रहे हैं, उसका चिंता कर रहे हैं, ऐसे करके, हाँ, सब अपने फायदे का देखते हैं, फायदा सोच के दोस्ती कर रहे हैं। एक ऐसा दुर्भाग्य का विषय है अभी के समय में। हाँ, तो कनक, कामिनी और लाभ, सब लाभ के पीछे दौड़ रहे हैं। और उसके बाद चौथा आता है पूजा। पूजा, पूजा मतलब, मतलब पूजा प्रतिष्ठा, मुझे सभी पूजा करेंगे, समझ रहे हैं? हाँ, हम लोग इसके पीछे दौड़ रहे हैं कि हमको सभी पूजा करेंगे, हमारे पास, हाँ, अच्छा, सबसे पहला था क्या? कनक, कामिनी, उसके बाद कामिनी, फिर लाभ, फिर पूजा, मतलब सभी हमको पूजा करेंगे, हमारे पैर में फूल चंदन देंगे, बाहर के जगह में कैसा होता है के सभी सैल्यूट ठोकेंगे, साहब आइए, साहब ऐसा करके खड़े होके मेरे को सम्मान देंगे, हाँ, तो उस रेस्पेक्ट के पीछे फॉल्सी को लेके हम लोग दौड़ते हैं। तो इस लाभ के प्रति और प्रतिष्ठा के प्रति, पूजा के प्रति हमको दौड़ना नहीं चाहिए। हमारे भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर जो शील प्रभुपाद के गुरुदेव हैं, वो क्या बता रहे हैं कि लाभ, पूजा और प्रतिष्ठा, इन तीनों चीज को बोल रहे हैं, लाभ, पूजा, प्रतिष्ठा, सुकोरेरो विष्ठा। क्या बोल रहे हैं? लाभ, पूजा, प्रतिष्ठा, सुकोरेरो विष्ठा। सुकोरेरो विष्ठा मतलब क्या है? सुकोर निजे ही खाए को बाजे। सुअर का विष्ठा मतलब सुअर का स्टूल, ठीक है, हॉग स्टूल। मतलब सोचो कि सुअर क्या खाता है? सुअर स्टूल खाता है। हाँ, सुअर ऑलरेडी विष्ठा खा रहा है, अब सुअर का विष्ठा मतलब ये कितना गंदा है। तो ये जो लाभ, पूजा, प्रतिष्ठा है, इसके पीछे हमको कदे ही दौड़ना नहीं चाहिए, ठीक है। दौड़ेंगे प्रतिष्ठित होने के लिए जीवन में? ए, हाँ, प्रतिष्ठित होने के लिए दौड़ेंगे, कुछ लाभ करने के लिए दौड़ेंगे, खुद का आपका पूजा हो इसके लिए दौड़ेंगे? तो लाभ, पूजा, प्रतिष्ठा भगवान के लिए है, हमारे लिए नहीं है। और भगवान को भी ये चीज चाहिए नहीं है, क्योंकि भगवान तो ऑलरेडी आत्मा राम है। तो पूजा हो तो किसका हो? भगवान का हो, हमारा ना हो। लाभ हो भगवान के लिए हो, और क्या, प्रतिष्ठा हो, भगवान का देन है। भगवान अगर देंगे, अगर नहीं देंगे तो भी चलेगा, ठीक है, ऐसा अपने अंदर भाव रखना है। किंतु ये भक्त प्रभु सहज आशय ना, उसके लिए क्या,
यहाँ पे बोला गया है ना, तो उसके लिए बोला गया है कि की रूपे शोधित होवे मोरो चित्त, यही चिंता सदा धाए। गुरुदेव से प्रार्थना कर रहे हैं हम लोगों, किससे प्रार्थना करना है, गुरुदेव से, कि हे गुरुदेव के मेरा अवस्था ऐसा है कि लाभ पूजा प्रतिष्ठा कनक कामिनी, लाभ पूजा आशा चाहे मोरो चित्त आरो प्रतिष्ठा था, इसके पीछे दौड़ रहा है, तो कैसे की रूपे शोधित हो, इस मन को कैसे शोधन करेंगे, करेक्ट करेंगे, चाहे मोरो चित्त यही चिंता सदा धाए, मेरे को यही चिंता है सबसे ज्यादा कि कैसे इसको ठीक करें। अब फिर क्या बता रहे हैं कि हमारा अवस्था कैसा है, कि हे गुरुदेव इस करुण अवस्था में हमको सिर्फ आपका कृपा चाहिए। क्या चाहिए? कृपा। तो आपका जो प्रश्न था, क्या प्रश्न था, कैसे भाव हमारे हृदय में आएगा कि हम बिना ही नम्र रहें, लाभ पूजा प्रतिष्ठा से दूर रहें, गुरु के चरण में आश्रित रहें, कैसे, गुरु के कृपा से। तब कृपा करना अमर संभाल, तब कृपा बिना नहीं अन्न बल, के हे गुरुदेव आपका कृपा ही मेरा शक्ति है, आपके कृपा के बिना मेरा कोई शक्ति है क्या, ना ही अन्न बल, मेरा कोई बल शक्ति नहीं है। हम लोग जो भक्ति में थोड़ा भी आगे बढ़ रहे हैं वो क्या है, गुरुदेव का कृपा है, जिसके लिए ही हमको शक्ति मिलता है। इसके अलावा क्या शक्ति है हमारे पास, कोई शक्ति नहीं, एब्सोल्युटली जीरो, क्या एब्सोल्युटली जीरो, समझ रहे हैं? हाँ। तो बोल रहे हैं कृपा करो प्रभु दिया चिदो बल दासो तुमा प्रणमाय, कि हे प्रभु कृपा करके मुझे वो शक्ति दीजिए, क्या मुझे वो शक्ति दीजिए जिस शक्ति से मेरे चित्त में, मेरे मन में, मेरे हृदय में मुझे वो अनुप्रेरणा मिले, आपके सेवा में हम नियुक्त हो पाए। तो फिर क्या बता रहे हैं कि हम आपके दास हैं, आपके चरण में प्रणति करते हैं। फिर साधु संगे था कि छय बेगो दमी श्री कृष्ण चरण सेवी जनामी, तो गुरुदेव से क्या प्रार्थना करना है ये भी हम लोग नहीं जानते। गुरुदेव के चरण छू के प्रणाम तो करते हैं, लेकिन प्रार्थना क्या करना चाहिए, क्या प्रार्थना करेंगे, हमको अच्छा सा एक नौकरी दिला दो, हमको एक अच्छा सा बीवी चाहिए, हमारा संसार घर परिवार अच्छे से चले, हाँ हमारा सब पाप आप ले लो, हाँ हम लोग सब गुरु के पास जाके क्या करते हैं, यही सब मांगते रहते हैं, हाँ, लेकिन गुरु से क्या प्रार्थना करना चाहिए, गुरु से प्रार्थना करना है कि साधु संगे थाकी छय बेगो दमी, कि हे गुरुदेव मुझे इतना कृपा करो कि हम साधु संग में रहें, किस में रहें, ए ऊपर देखो, हाँ किस में रहें, साधु संग में, हाँ किस में रहेंगे, साधु संग में, कि कृपा कीजिए कि साधु संग में रह पाए, लोग साधु संग में रह नहीं पाते, ये बहुत कठिन है साधुओं के संग में रहना, भक्तों के संग में रहना, हाँ कि एटलीस्ट हम साधु संग में रह पाए, इतना तो कृपा कीजिए। तो साधु संग था कि, और दूसरा क्या बता रहे, छय बेगो दमी, छह बेग, क्या क्या छह प्रकार के बेग हैं जो हमारे से नियंत्रण नहीं होता है, वो छह प्रकार के बेग को हम नियंत्रण कर पाए, हे गुरुदेव कृपा कीजिए, क्या, वाच वेगम मनस क्रोध वेगम जिह्वा वेगम उदरुपस्थ वेगम एतान वेगान जो विषयीत धीरा सर्वामपि माम स पृथ्वीम स शिष्यात्। क्या बोला गया है, वाच वेगम, वाक्य का वेग जो है उसको नियंत्रित कर पाए हे गुरुदेव, फिर मनसा अपने चंचल मन को नियंत्रित कर पाए हे गुरुदेव, क्रोधा अपने क्रोध के ऊपर नियंत्रण कर पाए हैं गुरुदेव, जिह्वा अपने जिह्वा के ऊपर नियंत्रण कर पाए खाने के लिए हे गुरुदेव, उदरा अपने पेट के जो प्रबल वेग हैं उसको नियंत्रित कर पाए, उपस्थ मतलब जेनिटल्स, तो उसका वेग को नियंत्रित कर पाए, वाच वेगम मनस क्रोध वेगम जिह्वा वेगम उदर उपस्थ वेगम,
ये छह वेग को नियंत्रित कर पाए, हे गुरुदेव आप कृपा कीजिए, आप कृपा कीजिए। गुरुदेव से यही हमको प्रार्थना करना है। तो पहला प्रार्थना क्या है कि साधु संगे था कि साधु संग में रह पाए, और दूसरा क्या बोले, दूसरा भी क्या बोले, ये छह वेगों से हमें मुक्ति दें, हम नियंत्रित कर पाए इन छह वेगों को, याद रहेगा। हाँ क्या बताएं, ये छह जो वेग हैं इन छह वेगों को नियंत्रित कर पाए, ये प्रार्थना कर रहे हैं। है नो मति जाचे तवोदास अधम, हे गुरुदेव यही मति मेरा है, यही हम आपसे प्रार्थना कर रहे हैं कि क्या कि कृपा करके मेरे अंदर यही भाव आए कि बारंबार हम आपके शरणागत होके साधु संग में रह के अपने छह वेगों को नियंत्रित कर सके, ये गुरु से प्रार्थना करना है। फिर बता रहे हैं, ओहे गुरुदेव तबो श्री चरणों से भी जनवामी जनमो जनमो, क्या बोल रहे हैं, ओहे गुरुदेव, हे गुरुदेव तबो श्री चरण, आपके श्री चरण कमल को हम सेवी जनवामी जन्म जन्म, हर जन्म अंतर जन्म आपके चरण का हम सेवा करते रहे, हाँ ऐसा प्रार्थना कर रहे हैं हम लोग। ऐसा प्रार्थना करते हैं क्या, हाँ कि गुरुदेव आपके चरण का हम सेवा कर पाएं, ऐसा प्रार्थना करते हैं, ऐसा प्रार्थना करना है कि सेवी जनवामी जन्म जन्म, एक जन्म नहीं, ये जन्म नहीं, जितने भी मेरे जन्म हैं हर एक जन्म में हे गुरुदेव हम आपके चरण का सेवा कर पाए। तो तबो पौधे स्थानों चाहिए, कहाँ पे स्थान चाहिए, आपके चरण में, और अभी के शिष्य लोग गुरु के सर के ऊपर बैठना चाहते हैं, हाँ कहाँ पे स्थान चाहिए, सर पे, हाँ सर पे, कहाँ पे, हाँ चरण ने दुलार का नीचे प्रभु, कहाँ पे स्थान, चरण, तो गुरु के सर पे बैठना नहीं है, गुरु के चरण में बैठना है। तो वो पौधे स्थान चाहिए, हमारे आचार्य बता रहे चरण से कृपा प्राप्त होगा, कृपा ऊपर से नीचे आता है, नीचे से ऊपर नहीं जाता है, मतलब शिष्य से कृपा ऊपर नहीं जाएगा भगवान के पास, भगवान से कृपा गुरु के माध्यम से परंपरा से शिष्य के पास पहुँचता है, ठीक है। तो ये जो कृपा है ऊपर से भगवान से गुरु के माध्यम से हमारे पास आ रहा है, तो गुरु के चरण में बैठेंगे तब क्या होगा, कृपा मिलेगा। तो वो पौधे स्थानों चाहे गुरुदेव दया मोय, तो परम आराध्य गुरुदेव श्री श्रीमद जयपताका स्वामी महाराज के आज पावन आविर्भाव दिवस है, जिससे धराधाम इस संपूर्ण स्थान पवित्र मंगलमय हुआ है, और जो जगत को तारण किए हैं गुरु महाराज का जो प्रणाम मंत्र आता है उसमें क्या बोला गया है कि नगर ग्रामो तारी ने, गुरुदेव ने क्या किया, नगरों को ग्रामों को वहाँ के जितने भी वासी थे सबको उद्धार किया, नगर ग्रामो तारी, इससे नित्यानंद प्रभु श्रीमान चैतन्य महाप्रभु के दिव्य जो हरे कृष्णा महामंत्र का प्रवाह चल रहा था उसको वितरण करके सभी जीवों का उद्धार किया। नमो विष्णु पादायो कृष्ण पृष्ठाय भूतले श्रीमते जयपताका स्वामी नीति नामिने, इस नाम से जो विख्यात हैं, जो शीला प्रपात के और शीला भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर के आश्रित रह के ये दिव्य ज्ञान प्रवाह को सभी शिष्यों में वितरित कर रहे हैं, उनको हम प्रणति निवेदन करते हैं। नमो आचार्य पादाय नीताय कृपा प्रदायिने, तो गुरुदेव कौन है, आचार्य पाद हैं, आचार्य हैं जो आचरण के माध्यम से शिष्यों को शिक्षा दिए हैं। नमो आचार्य पादाय नीताय कृपा प्रदायिने, तो नित्यानंद प्रभु के संकीर्तन पार्षद थे कौन, जयपता का स्वामी महाराज, जयपता का स्वामी महाराज की जय। तो महाराज हैं नित्यानंद प्रभु के संकीर्तन पार्षद, तो इसीलिए नीताय कृपा प्रदायिने, नित्यानंद प्रभु की कृपा को प्रदान करने गुरु महाराज यहाँ पे अवतीर्ण हुए हैं।
समझ रहे हैं? तो निताय कृपा प्रदाय ने गौर कथा धाम दाय नगर ग्राम तारी, और सभी जगह में गौर कथा चैतन्य महाप्रभु की कथा को करके नगर ग्राम को सबको उद्धार की है। कौन? श्री जय पता का स्वामी गुरु महाराज। तो आज उनका आविर्भाव दिवस यहाँ पे हम लोग मायापुर धाम में सेलिब्रेट कर रहे हैं। मायापुर में ग्रैंड तरीके से महा महोत्सव पालित किया जा रहा है, और आज के दिन हम सभी श्री श्रीमद जय पताका स्वामी गुरु महाराज के चरण में यही प्रार्थना रखते हैं कि वो कृपा करें हम लोग अपराध शून्य हो के सुंदर तरीके से हमारे दिए हुए गुरु परंपरा के साथ युक्त सेवा में नियुक्त रह पाए, और भगवान के दिव्य नाम जप कर अपराध शून्य हो के सभी वैष्णवों के सेवा में नियुक्त हो पाए, सभी नवद्वीप वासी, सभी द्वारका वासी, सभी नीलाचल जगन्नाथपुरी वासी, सभी वृंदावन वासी सबके चरण को वंदन करते हुए श्री परमाराध्य गुरुदेव के दिव्य कृपा को आज के दिन प्राप्त कर पाए, यही श्रीधाम मायापुर में रह के हम सभी के हृदय से प्रार्थना है। और गुरुदेव जो परम दयामय पतित पावन है, गुरु महाराज को बोला जाता है पतित पावन, पतित पावन गुरुदेव की जय। तो गुरु महाराज पतित पावन है, मतलब जो हम लोग पतित है, अधम है, हम सभी को उद्धार करने गुरुदेव आए हैं। तो ये दुर्लभ मौका है कि गुरु के व्यास पूजा में गुरु के पास रहना। तो नियम है कि गुरु के गुरुकुल में शिष्यों को आना चाहिए, गुरु गृह में आना चाहिए और गुरु का सेवा करना चाहिए। तो हम लोग अभी यहाँ पे आए हैं, क्या है, गुरु गृह है, गुरु महाराज का स्थान है सिद्ध, और यहाँ पे रह के हम लोग गुरुदेव के संतुष्टि के लिए उनके दिव्य कथा को श्रवण कर रहे हैं, कुछ ना कुछ सेवा कर रहे हैं, तो इससे गुरुदेव प्रसन्न होंगे। गुरुदेव चाहते हैं अपने शिष्यों को दर्शन करना। कब को? इस पवित्र खास दिन को, व्यास पूजा की तिथि में। तो देखो मायापुर में कितने, अभी 17,000 से भी अधिक भक्त हैं। स्वागत का विषय है सभी शिष्यों के लिए, ऐसे विशाल रूप से गुरुदेव के व्यास पूजा तिथि को, आविर्भाव तिथि को उद्यापित करना। तो अभी हम लोग बहुत ही भाग्यशाली हैं, मायापुर धाम में हैं, और जो लोग मेरे साथ जुड़े हैं आप लोग भी, आप सभी को गुरु महाराज के दिव्य कृपा प्राप्त हो आज के इस खास पवित्र गुरु महाराज के व्यास पूर्णिमा इस तिथि में। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। आज पूरा दिन व्यास हमारा जो व्यास पूजा का सेलिब्रेशन होगा मायापुर में, हम लोग प्रयास रखेंगे जितना दूर आप लोगों को लाइव जोड़ने का, और मायापुर से लाइव टेलीकास्ट के माध्यम से आप लोगों को दिखाना कि क्या क्या अनुष्ठान होने वाला है, गुरु महाराज जो स्पेशल क्लास देने वाले हैं मायापुर में उसके बारे में, और इसको छोड़ के भी महाराज का ग्लोरिफिकेशन होगा, महाराज को विभिन्न प्रकार के उपहार दिए जाएंगे, महाराज श्रील प्रभुपाद को और राधा माधव अष्ट सखी को बहुत सारे सुंदर सुंदर व्यंजन का भोग लगाएंगे। तो वो सब भी हम लोग प्रयास करेंगे आप लोगों को मायापुर से लाइव दर्शन करवाने का। और इसको छोड़ के भी शाम को बहुत बड़ा उत्सव है, गुरु महाराज का पद प्रक्षालन होगा, गुरु महाराज को आरती किया जाएगा, सब कुछ हम प्रयास करेंगे दर्शन करवाने का। तो आप सभी को बहुत धन्यवाद मेरे साथ जुड़े रहें, और आज के पूरे दिन के कार्यक्रम में जो जो भी अनुष्ठान होगा सभी में पार्टिसिपेट करें। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे रामो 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 हरे हरे। जय श्री मायापुर नवदीप धाम की जय, गौरंग महाप्रभु की जय, राधा माधव सखी वृंद की जय, पंचतत्व भगवान की जय, नरसिंहदेव भक्त प्रहलाद महाराज की जय, जगत गुरु शील प्रपाद की जय, परमाराध गुरुदेव श्री श्रीमद जय पताका स्वामी गुरु महाराज की अतरतम आविर्भाव तिथि महा महोत्सव की जय, व्यास
व्यास पूजा आविर्भाव तिथि महामहोत्सव की जय। निताय गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल हरे कृष्णा।